عليكم ورحمة الله. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر صلى الله عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما دارت الشمس والقمر وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المحشر. بعد الحمد والصلاة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت فرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. صدق الله. محترم بزرگوں، ذی احترام اساتذہ ادارہ، قریب دور سے آئے ہوئے سمجھدار حاضرین، سامعین، خود پردہ نشین خواتین، جو آیتیں پڑھی گئی ہیں وہ دو آیتیں 13ویں پارے کی ہیں، 16ویں رکوع کی ہیں، سورہ ابراہیم میں ہیں. عام طور پر اس آیت کے ذیل میں اور اس کے بعد والی آیت کے ذیل میں مفسرین دو لفظ کہہ کر آگے بڑھ جاتے ہیں. ایک یہ ہے کہ درخت سے مراد کون سا درخت ہے، کھجور کا درخت بس نہ کہہ دیتے، اس سے کچھ متعلقہ چیزیں، اور بعد اس کے بعد والی آیتوں میں شجرہ خبیثہ کا، جس گندے خراب درخت کا تذکرہ ہے، کڑوے درخت کا، وہ اندراہن کے درخت سے تعبیر کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں. مزید کچھ اور وضاحتیں وہاں نہیں ملتی، لیکن روحانیت کی دنیا میں اللہ والوں سے ان کو جو اس کی توجیہ، تعبیر، تفسیر، تجریح، تعبیرات ملی ہیں وہ سے بہت زیادہ بڑی ہوئی ہے. اگر آپ اس کو ذہن میں رکھیں گے، خصوصاً حفاظ حضرات، علماء حضرات، اور خصوصاً وہ لوگ جو کسی سلسلے سے مربوط ہوں اور کسی صاحب دل بزرگ سے نسبت رکھتے ہوں، تو وہ اس آیت، ان دو آیتوں کے بارے میں چند اہم باتیں ذہن نشین رکھیں، اس کو اپنی روحانیت کا ایک اہم ترین سبق سمجھے. ترجمہ میں گزشتہ ہو گئی تھی، قدر مفہوم ہی گزرا تھا، لیکن بحیثیت مجموعی کچھ تشنگی بھی تھی اور مضمون کچھ ادھورا تھا. روحانیت کی تعلیم کے اعتبار سے پاؤں سبق ہوا تھا، وہ پورا سبق نہیں ہوا تھا. اگر تھے وہ سبق مختصر ہے، لیکن آج ہم اس کو پورا کر رہے ہیں، کوشش کریں گے کہ کچھ آپ حضرات کے سامنے حل کر دی جائے. وہ تفصیلات اصطلاحات کا ذہن میں رہنا ضروری نہیں ہے، لیکن کوشش کریں گے دو چار بار سن لیں گے تو اصطلاحات بھی یاد رہ جائیں گے. کیا آپ نے دیکھا نہیں؟ کیا آپ کو معلوم ہے؟ معلوم نہیں ہے تو ہونا چاہیے، ہے تو الحمدللہ بہت اچھی بات ہے، نہیں دیکھے ہیں تو دیکھنا چاہیے. بعض چیزیں
लफ्ज एक रहता है तो जी एक रहती है, बाद मरतबा ऐसा होता है। जैसे जल्दी से समझ में आने के लिए हम आपसे अर्ज करें जी, आपके घर में खाना पक रहा, मगरिब की अजान हो गई, घर में रहने वाली बच्चों की माँ ने, लड़कियों की माँ ने ये बात कही कि बेटे अजान हो रही है, मैं नमाज अदा कर लेती हूँ, तुम चूल्हे पर चावल चढ़ा हुआ है जरा देखते रहो, चावल चढ़ा है देखते रहो। अब वो बेचारी बच्ची है जिसको हुक्म दिया गया था या जिसकी तरफ माँ ने इशारा किया था, ठहरी रही देखती रही, खाना पक रहा, लेकिन वहां बावजूद इनकलाबात के भी वो हिलती नहीं। आग तेज हो गई तब भी नहीं हिलती, खाना उबल गया तब भी नहीं हिलती, पींच नीचे गिर गई तब भी नहीं हिलती, खाने पर दाग लग गया तब भी नहीं हिलती, सब देख रही देख रही है देख रही है देख रही है। आखिर जब नमाज से फारे होकर वहां आई तो देखा सारा मसला चौपट है, दाग लगता है खाने को, तो बोले बेटे तो तुम्हारे वक्सल नहीं, मैं क्या बोल के गई थी, अम्मा कहने लगी अम्मा आप देखने का आपसे बोले थे देखते रहिए, समझ रहे हैं देखने का ये मतलब नहीं बताया। हाँ, अगर आपको ये बात समझ में आ रही है तो ये भी समझ में आना चाहिए, अहले हदीस को भी कुरान के मतलब समझ में नहीं आते, ऐसी तरह का फिर सब ताबीर एक रहती है, तौजीह एक रहती है, मिस्ता एक रहता है, हुक्म की निस्बत एक रहती है। अब जाहिर में क्या बोले से सुनो, मैं क्या करा देखो बोले देखी, हुक्म की बगैर ऐसा मालूम हो रहा है कि बच्ची बस जिब्राइल की गोदरी बनी हुई है, परमावरदार नूरानी सिंह का किया परमावरदार, अम्मा जैसा बोले थे वैसी करी, देखो बोले देखी, 10 मिनट हो गए 15 मिनट हो गए, पेशाब हो रहा है, जरूरत है, शरीर का तकाजा है, प्यास लग रही, गर्मी शदीद है, पानी पीना चाह रही, तमाम चीजें छोड़ छाड़ तोड़ ताप मैं खाली देखती रही, इसको देखना बोलते हैं। ऐसे ही जो है ना कि ताबीरा किसी लफ्ज के बारे में कुछ कुछ है ना अंदरून न कुछ रसाई होती है, किसी फिक्र की किसी फिक्र जी किसी फिक्र में कुछ उठान रहती, कुछ तफक्को रहती है, समझदारी की कुछ बात रहती है, समझ रहे नहीं तो ऐसा ही हो जाता है। एक आदमी से ये बात कही गई, किसी ने यूं कहा कि भाई मैं बहुत दूर के सफर पर जा रहा हूँ, दूर तक तुम पीछे पीछे आओ पीछे पीछे आओ जी, लेकिन सिर्फ ये कहे दिया कि देखो भाई देखो अगर मेरे साथ सामान रहता है रुमाल रुमाल गिर गया तो जरा देख लेके ले लेके आओ, रुमाल गिरा तो ले लेके आओ, लेकिन दो बात सवाल दरमियान में एक लोटा गिर गया तब भी नहीं उठाया, जाने मार गिर गई वो भी नहीं उठाया, शतरंजी गिर गई वो भी नहीं उठाया, टोपी गिर गई वो भी नहीं उठाया, जग गिर गया वो भी नहीं उठाया, थैलियां गिर गए पैसे गिर गए वो भी नहीं उठाया। अच्छा बहुत दूर जाने के बाद खाली क्या करा रहे थे बेवकूफ, तो क्या करा रहे, चक्कर गिरी तो उठा बोल के कहा आपको, समझ में बात आ रही, ऐसे रहते सबसे बुरे। और सऊदी अरब में तो यही दिखते आपको जिधर भी गए मसाइल बड़े नाजुक है, ऐसा वो सादे होने के बावजूद उसमें सूट बूट की इंतहाई गहराइयां होती है, गहराइयां होती। हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह एक आदमी गुस्से में आके ये आप अपनी बीवी से बोल जाए जी
अगर गुसल करी गुसल करी कपी तला नमाज नहीं पड़ी कपी तला। आप दोनों दोनों में घेर दिया है, एक तरफ वक्त नमाज के एतबार से और दूसरी तरफ गुसल के एतबार से परेशान हो गए। हर सूरत उसको तलाक पढ़ने वाली थी, कोई सूरत बचने की नहीं थी। इमाम साहब सारी दुनिया के उलमा कह रहे हैं कि बात तलाक ही की एक सूरत है। इमाम साहब रहमतुल्लाह के पास आके भाई जरा ये नौमानदीन साहब से भी जरा पूछ दो भाई थोड़ा सा मसले कभी कभी वो भी बता देते हैं। वो बेचारे दरिया के किनारे चल रहे थे बात कर रहे थे, पूछ लिया कहे थे तुम यहाँ क्या हो, या हाउस के पास थे, मस्जिद के पास, हाउस वगैरह के पास, पानी वगैरह के पास थे। उसने कह दिया कि साहब अगर मैं गुसल कहा तब भी ये मसला बोल रहे हैं और अगर नमाज नहीं पढ़ा तो भी तलाक बोलते, इस तरीके से कह दी गई है बात, अब क्या करो। आपने ढकल के पानी में डुबा दिया, उसके बाद उसको बाहर निकाला, उसके बाद बोले जाओ अल्लाह अल्लाह कुछ भी नहीं, तुम नहीं डूबे मैं डुबाया, चलो निकला। थोड़ी सी आदमी समझदारी का सबूत दे रहा, समझ रहे भाई, एकदम सीख रहा कल और तक एकदम एक करप्ट हो जाते हैं, मालूम इतनी शक्ति पर आ जाते हैं कि बस वो भी नहीं तो मुनासिब बात है। थोड़ा सा कुछ विद्यान याद कुछ जमीन की उठान तो समझदारी तकों का सबूत देना चाहिए आदमी। तो मेरे दोस्तों बोलने का मंशा यही कि कभी हालात जैसे रहते हैं कि बजाहिर अल्फाज में कुछ बातें समझ में नहीं आती हैं, अरे भाई ये कहाँ है तफसील, कहाँ की तफसील, हाँ और अगर भाई नहीं थी ये तफसील हम अपने असातिज़ा से कैसा सुनते, नहीं थी ये तफसील तो किताबों में उसके नुकात कैसे मिलते, नहीं थी ये तफसील तो हम पर किस तरीके से खुलती थी, इस कलिमे तैयबा की उलूम इंतजाम हम पर किस तरीके से हुआ, अगर वो नहीं तो है कैसा है। इसीलिए भी कुछ अहम बातें समझ लो, कलिमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह इसको तय्यिब कहने, तय्यिब की माने है पाकीज़ा, पाक पाक के दो पाकी के दो मफहूम है, एक मफहूम यह है कि कलिमा खुद पाक है, इसीलिए उसको कला में तय्यिब भी बोलते हैं और कले में तय्यिबा भी कहते हैं, है ना, कला में तय्यिब कले में तय्यिबा पाक। तो ये इस कलिमे को पाक क्यों कहते हैं, एक बात ये समझना है बिल्कुल सादा और जवाब बनना आपकी बात है। इनमें रखे कि भाई ये अल्लाह का कलाम है, ये अल्लाह का कलाम है, अल्लाह की रात पाक अल्लाह की बात पाक, खत्म हो गया जवाब, रात पाक तो बात पाक। एक बात तो ये दूसरे कि भाई इन दूसरे को कैसा पाक करता, दूसरे को कैसा पाक करता, दूसरे को पाक करता है कुफर से शिर्क से पाक करता है, इर्तिदाद से पाक करता है, कुफर से पाक करता है, शिर्क से पाक करता है, इर्तिदाद से पाक करता है, मुनाफ़क़त से पाक करता है, ज़लालत और गुमराही से पाक करता है, गुमराहियों से पाक करता है। तो पाक का मतलब समझ में आ गया। अच्छा इसको तशबीह दिए हैं झाड़ से, और झाड़ झाड़ जो होता है पौधा जो होता है वो दो चीजों में से किसी एक चीज से उसके साथ मजबूत रहती है। झाड़ का कल्चर आते ही क्या होता बोले तो या तो बीज का बीज जहन में आता या शाख जहन में आता। अब अगर बीज जहन में आया तो आप सवाल ये है कि कौन से झाड़ का बीज है, और अगर शाख शाख कहे तो ये समझना चाहिए कि भाई ये कौन से झाड़ की शाख है जो लगाई गई है। अब बहुत ढूंढने के बाद भी हमको कुछ मिलता मिला था नहीं, या सीधा साधा जवाब याद रखना कि ये अल्लाह के अमरे कुन का दरख्त है, कैसे कुदरत इलाहिया पैदा होने वाला शजरा और दरख्त है अल्लाह के अमरे कुन से, अल्लाह की कुदरत से पैदा हुआ है, पैदा होता है। ये दूसरी बात,
और तीसरी बात ये है कि जब कोई दरख्त हम किसी जगह पेरते हैं गाड़ते हैं तो दो बातें होती हैं। एक ये कि कुछ हिस्सा अंदर दर जमीन होता है, कुछ हिस्सा बर जमीन होता है। दर बर का फर्क पहचान दे, नहीं पहचान दे। दर बोले तो मैं, बर बोले तो पर। अब तो बात उर्दू का तो बस जलाना निकल रहा है, कुछ भी नहीं चल रहा। उर्दू में लफ्ज इस्तेमाल करते हैं आप लोग फरमा बरदार है ना, सर फरमान बरदार, हुक्म को अपने जिस्म पर ले लेना। अगर आप क्या हो माना पूरे बदल के फरमान को दार पर चढ़ा दिया, असल हुक्म किधर है, वो हमारे पास कहाँ तक पहुंचा हुआ है, उसकी गहराई तक हम कितना उतरे हुए हैं, उस फरमान को हम किस दर्जा कबूल किए हुए हैं, कुछ दोबारा जो अभी एक तरफ उसके उस झाड़ के साथ दो नस्बतें लगती हैं, एक ऊपर के होने की एक अंदर होने की। अंदर होने की जो नस्बत है उसको बोलते हैं ये व्यक्ति, जिन बुजुर्ग जो बुजुर्ग हजरा टेक लगाए हुए हैं उनको मालूम है मसाए ये, अब उसको बोलते तस्दीकुम बिलकल्ब, तस्दीक कल्बी वो दिल के अंदर है जो, और ऊपर जो चीज रहती है जमीन के ऊपर उसका नाम है इकरारुल बिललसान। समझ गए, तो कुछ हिस्सा ये झाड़ कहाँ लगता, दिल की जमीन में, कुछ हिस्सा अंदर कुछ हिस्सा ऊपर, अंदरून का नाम तंजीर, बेरून का नाम इकरार। हाँ हजरत शाह हजरत अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि ईमान रहता है दिल में और इस्लाम रहता है ऊपर, मगर एक दूसरे के साथ मरबूत, इस्लाम से गुजरे तो ईमान तक पहुंचते, ईमान से उठे तो इस्लाम चले जाते हैं, जिसम से जाके दिल में तैबत हो जाते हैं और दिल से उठकर जिसम पर जी। तो आप जब जो झाड़ हम लगाते हैं ना, उस झाड़ के अंदर होता क्या है, कुछ चीजें वजूद पजीर जहूर पजीर होती हैं, तना निकलता है, शाखे निकलती हैं, पत्ते निकलते हैं, फूल निकलते हैं, फल निकलते हैं। दुनिया के जो फलदार समरदार दरख्त होते हैं या खेती बाड़ी की चीजें होती हैं, खास मौसम में होती हैं। लेकिन ये दरख्त ऐसा है और ये फल ऐसे हैं कि जो हर वक्त हर मौसम में देते, दिन रहो रात रहो ताजी का वक्त रहो, दिन का उजाला रहो या रात का अंधेरा रहो, कुछ भी रहो, हर वक्त होती हो बुला फुल लड़ी, हर वक्त देने वाला जा रहे फल को, मगर ऐसा अजीब है वो फल, जैसे दुनिया का हर जर्रा इज़्ने इलाही का मोहताज है और अल्लाह से इज्जत लेकर करता है तो ये काम, इसी तरह ये दरख्त भी अपने फल देने में हर लम्हा अल्लाह का मोहताज, अल्लाह से इज्जत तलबगार होता है, अल्लाह इजाजत देते हैं तो फिर इज्जत और लज्जत के फल मिलते हैं। इज्जत दारेन की लज्जत दारेन, यहाँ भी नूर शुरू वहां भी नूर शुरू। हाँ और वो असलहा साबित, उसकी जड़े अंदर है, झाड़ की जड़े जमीन में रहती हैं, इतनी फैले में रहती हैं कि बाद मरतबा काटते और लोग हैरान और परेशान हो जाते हैं कि भाई इसकी जड़े कहाँ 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 तक फैली हुई है। इसी तरीके से कलिमे तैयबा की वो जड़ें जिसको शजरे तैयबा कहा गया है, दिल की जमीन में गाड़ने के बाद अंदरून के अंदर बहुत सारी चीजों में सरायत कर जाती है वो जड़ें। कहाँ कहाँ सरायत करते, जिसमें इंसानी में, नफ्से इंसानी में, कल्बे इंसानी में, रूह इंसानी में, सिर इंसानी में। सिर बोले तो जल्दी नहीं समझ में आया तो बात ही नहीं, रूह बोल लो, नहीं तो ये सिर्फ रात को इज्जत रहेंगे, ये सिर में कहा है क्या है किधर है,
एक उनकी मफ़हूम उनकी लफ्ज़ है बुजुर्गों के पास, नफ्स दिल रूह सिर एक दूसरे के साथ, और ऐसा अजीब मामला है, इंतहाई अजीब हैरत अंगेज निज़ाम है। जिस्म को हरकत खास बात, जिस्म को हरकत दिल से, और दिल को हरकत रूह से, रूह को हरकत हक से। अल्लाह ताला की हरकत होती है, जैसे हर चीज आखिरी शराब वहीं तक पहुंचता है। जैसे बोलते हैं नहीं ये असल नहीं, ये वाला नहीं ये असल नहीं, तो नहीं उसी और फिर नहीं वो असल नहीं, वो खटका नहीं वो असल नहीं, तो वो खटका जी आंख वहीं वो असल नहीं, और वहां तक जाने वाली वायरिंग नहीं वो असल नहीं, जब वो डब्बे वब्बे नहीं वो असल नहीं, फिर आखिर असल है क्या रही बोले तो बिजली करंट बोल के जाके रुकते है ना। तो आप वहां तक नहीं जाना, एक कदम और आगे बढ़ा के बोल रहे अल्लाह तो जमती हो बात, नहीं तो करंट पड़ता रहता है। हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम यही सलाह दी है, चाहे तारे के पर्दे को हटाया, चांद के पर्दे को हटाया, सूरज के पर्दे को हटाया, हजरत हक का चेहरा दिखाया, यही काम किया है उन्होंने। और ज्यादा परेशानी की बात नहीं की, पर्दा हटाया है, जो पर्दा पड़ा हुआ रहता है ना, कायनात का हर जर्रा पर्दा है, कायनात का हर जर्रा पर्दा है। औलिया की तालीम के होता ये है कि पर्दा बनने के बजाय आईना हो जाता, इतना फर्क हो जाता, और आईना बनने के बाद तमाम चीजों में यूज दिखना शुरू होता है। मिसाल के तौर पर अगर आपके डायरेक्टर साहब इधर चार आईने लगाए, फिर इधर की दीवार में चार आईने लगा दिए, फिर उधर की दीवार में चार आईने लगा दिए, फिर इधर की दीवार में चार आईने लगा दिए, चार चौक 16 आईने खत्ते आत्म बड़े लगाए, अब उसके बाद हर आईने के सामने जाके देख रहे, पहले में देखे तो खुद भी नजर आ रहे, दूसरे में देखे तो भी नजर आ रहे, तीसरे में देखे तो भी नजर आ रहे, चौथे में देखे तो नजर आ रहे, फिर वो चार दूसरे चार में जाके देखे उसमें भी नजर आ रहे, फिर तीसरे चार में जाके देखे तो वो भी नजर आ रहे, फिर चौथे चार में देखे तो फिर सब नजर आ रहे, बीच में ठहरे तो 16 नजर आ रहे। ये समझने का है, किसी चीज को पर्दा मत बनाओ, आईना बनाओ, ये चांद सूरज को आईना बनाओ। ये तीन आईने तो बताए हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम ने वादा आपका, इस तारे को आईना बनाओ, पर्दा मत बनाओ, इस चांद को नूरानी दुनिया को मुंतखब इसलिए किया कि उस वक्त लोग नूरानी दुनिया में फंसे हुए थे, समझ रहे थे कि बस ये नूर ही सब कुछ है। हजरत ने कहा कि नहीं, नूर हो नार हो दोनों मुसावी है, जब जी कसाफती कसीब दुनिया में तो कोई मामूद हो ही नहीं सकता, अब नूरानी दुनिया में भी किसी नूर वाली चीज को हम देख कर हम अल्लाह बोलेंगे, हम ऐसे नहीं है। इन्हीं सारी कायना से कटना और अल्लाह से जुड़ना, इसको बोलते है इन्हीं वजाते। इन्हीं वजाते का मतलब समझ में आया, ये है मतलब कायनात से कटना, हजरत हक से जुड़ना, फिकरन अमलन तवज्जुहन तौजीहन ताबीरन वजाहतन नूरानियन, इतना करना पड़ता। तो इस इल्म की जो चाशनी जब किसी को नसीब होती है, तो बकौल हजरत मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह के जी, हाँ बस बादशाहों के ताज भी पैरों में दिखते हैं, और दिन उनके बेहतर से बेहतर चीज भी इस इल्म के मुकाबले तो बहुत मामूली लगती है। करना क्या है, दरख्त लगाना, लगाए नहीं लगाए, अरे ये लगाना पड़ता तो आओ कब लगाए। हाँ अगर किसी पीर के हाथ पर, सही सच्चे पीर के हाथ पर मुरीद हुआ तो वही वक्त रहता वो झाड़ लगाने का, तौबा करने का, मतलब होता है कि साहब मैं एक बड़े आदमी को अपना गवाह बना रहा हूँ, मैं अल्लाह की तरफ पलटने जा रहा हूँ, बहुत अच्छी बात है। किसी बुजुर्ग से लोगों ने इतराज किया कि साहब आज के दौर में कहा है जुना जोशी जी, तो फरमाए तो भाई आज के दौर में कहा है उनके जैसे ओरिजिन साधे दिन, भाई अगर पेट्रोल से नहीं मिल रहा है तो कंदील पे काम चला लो भाई, कंदील नहीं मिल रही है तो एक कैसे काम चलाओ,
एक जीव शराब नहीं मिल रहा है तो मोमबत्ती से काम ले लो, मोमबत्ती से भी काम मिलेगा। 5 रुपए की मोमबत्ती नहीं है तो 2 रुपए की तो होगी ना, अंबर पेट में 8 आने के बहुत मिल जाए। चलो उससे भी चला लो, मगर चलाओ तो सही। नहीं नहीं मैं खाऊंगा घी से, नहीं तो जाऊंगा घी से क्या, मैं क्या रहा पेट्रोल में रात को ही काम करूंगा, नहीं तो नहीं करूंगा क्या। ऐन शादी का टाइम है, सारी दुनिया भर के लोग जमा है, चले गया कारण क्या कर, पेट्रोल उसकी तलाश करते वो तो मिले क्या कर। अरे भाई जो है उससे काम ले हो, मगर देखना मेरा चराब चराब ही से तो सब चराब लगते। जो सूरज आप सूरज से मोमबत्ती से मिला देगा चराग से लगा दे चराग रहा तो ही, मगर चराग से रोशनी लेने के लिए दो बातें होना पड़ता। एक तैयार होना, जैसे चराग तैयार होता है हाँ, उसकी नीचे की डब्बी जिसमें तेल डालते हैं ना उसको साफ करना, उसका गड्ढा ठीक करना, मिट्टी हटाना, उसमें तेल डालना, उसमें बत्ती के चढ़ाना, उसको आईना लगवाना, थोड़ा सा सेफ कर लेना, और दूसरा काम झुकाना। दबाव रहे तो सुलगता नहीं तो नहीं सुलगता, टकप्पो जब तक थे उसका या तो मुझे झुक जाना या तो उंगली झुकना, दोनों में से कोई झुकना पड़ता। बगैर झुके उस तलब का नूर लायक नहीं होता, इसीलिए दबाना जरूरी है, लिल्लाहिये जरूरी है, इखलास जरूरी है, अल्लाह को राजी करने का मसला और हौसला जरूरी है। एक एक खुद से तैयार होना, तलब होना उसमें, और फिर दूसरे ये है कि थोड़ा सा झुकना, झुके तो हाँ एक चराग दूसरा चराग से दूसरा तीसरे से एक ही चराग से बेशुमार चराग रोशन हो जाते हैं। मगर आम तौर पर ऐसा होता है कि चराग झुकाते हैं तो लोग पकड़ता है, उमूमी ताबीर बोलते हैं, खसूसी नसीहत उमूमी ताबीर या उमूमी नसीहत खसूसी ताबीर कुछ भी बोल लो, बस सीधा रास्ता समझ में आ गया तो बस है, क्या करने का है। खादी से भी रहो, चिश्ती से भी रहो, नक्शबंदी से भी रहो, सोर वर्दी से भी रहो, चार रोडा किसी मकान मकान को आने के लिए रहे तो ठीक है, चार रोडा रहे तो और अच्छे दिनों में उसे मालूम क्या बात। मैंने वाले साहब से पूछा कि हजरत आप चारों सिलसिलों में क्यों वैद करते हैं, कैसा अजीब जवाब दिया हजरत ने, फरमाया ताकि किसी सिलसिले की तहकीर न हो। आप चारों भाई आप कमालुल्लाह सिलसिले के हैं, कादरी हैं, चिश्ती हैं, नक्शबंदी हैं, सोहरावर्दी हैं, हसनी हैं, हुसैनी हैं, कमालिया हैं, कमालुल्लाह सिलसिले से आप मुंतलिक और मरबूत हैं, आप सारे सलासिल से मजबूत करके आप बैठ क्यों लेते हैं। फरमाया कि आमतौर पर ऐसा होता है तो कादरी रहता है तो कादरियत में अकड़ के रहता है, चिश्ती रहता है तो चिश्ती अपनी सब कुछ समझता है, दूसरों की तहकीर तजलील करता है, कोई नक्शबंदी सोहरावर्दी रहता है, दूसरे सिलसिलों को कुछ भी नहीं समझता। मैं सब के सिलसिलों में इसलिए लेता हूँ ताकि सारे सिलसिलों का एहतराम बरकरार रहे। काम ये करने हैं, करने के काम ये है मेरे, यानी दिल में हक भी रखने का है और तमीज भी पैदा करना है। अच्छा भाई ये जो अब बात का और अहम हिस्सा सुनना है, ये दरख्त के जड़े जो है ना वो तो नफूस इंसानी में, कुलूब इंसानी में, कुलूब इंसानिया में, अरबा इंसानिया में, असरार इंसानिया में मौजूद रहती है। शुरू जो शाखे होती है वो आसमान तक पहुंचती है, मगर कुरान मजीद का लफ्ज ये बताता है कि इलत समा नहीं है फिर समा है, क्या कोई है ना, तो मतलब ये है कि अंदर घुस सकते है, नहीं तो इलत समा रहता था मालूम है आप अंदर जा सकते है। और ये भी मालूम हुआ कि फिर समा जिस आसमानों के ऊपर अर्श भी है, अर्श कुर्सी भी है, और अर्श और कुर्सी से हक आएगा ये राबता रखते हैं, खास राबता, जैसा उनके शया निशान है, जैसा उनके शया निशान है, अर्श भी जिसम है और कुर्सी भी जिसम है, अलबत्ता बहुत ज्यादा अजीम है वो अलग बात। बार हादिस में हाफिज इमादुद्दीन इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बात पिछली हाथ में ये बात फरमाई है कि सारे आसमान और जमीन ये तमाम
जमीन और आसमान की पूरी दुनिया ये कुर्सी जिसके जो लफ्ज है ना आयतल कुर्सी में उसके मुकाबले में इतनी छोटी है ये दुनिया जैसे बहुत बड़े मैदान में छल्ला होता है। फिर उस कुर्सी को अगर अर्श में फेंक दिए तो वो कुर्सी अर्श के मुकाबले पर छल्ला बन जाती है। अब अल्लाह की बात कैसी किस शान की होगी, तो जो है सो है, वो अजीब बात है। फिर उन्होंने ये कहा कि देखो मैं कितना अजीम हूं, लेकिन उसके बाद फिर फरमाया शहर से करीब हो नानो अक्रम इलैहि मिन हबल वरीद, हम शहर से ज्यादा करीब है, तुम्हारी रब तुमसे जितना करीब है। जाने रख शहर बोले तो बादशाह बड़ी रगा सारी रगों की बड़ी रतन हम शहर उन्हें कटना कटे अपन मिटे तो उन्हें कटती नहीं तो नहीं कटती, मिटने के लिए बहरहाल मिटना है। इधर से भी हो ये छोटे रहो बड़े रहो जवान रहो बूढ़े रहो मर्द रहो औरते रहो घर पर्दा रहो दर पर्दा रहो बेपर्दा रहो कुछ भी रहो मगर मिटना है। अल्लाह को राजी करने के लिए अपने आप को मिटाने का हौसला जानी और रोमानी कुर्बानी दोनों ही देने के लिए तैयार रहना। अलम तर कैफ ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة اصلها ثابت وفروعها في السماء। अच्छा वो ये जो झाड़ होता है ना वह दूसरे मानों में हम आपको पहुंचाना चाहते हैं अल्लाह तक और ताबीर इख्तियार कर रहे हैं सीधी ताबीर वही है जैसे आसमान में पहुंचना है कुर्सी में पहुंचना है कुर्सी तक पहुंचना है अर्श तक पहुंचना है अल्लाह तक पहुंचना है। वो अल्लाह इतनी दूर होने के बावजूद अजीब उसका नूर है करीब है ना दूर है बरीद से करीब कर बईद अशूर है। अजीब उसका नूर है करीब है ना दूर है वरीद से करीब उतर बईद अशूर है। अब इससे ज्यादा अहम बात हमको याद रखने की ये है कि झाड़ जब लगाते हैं ना तो पनपना ना होने तो किसी झाड़ के पनपने बनने फलने फूलने का जो दस्तूर है दुनिया का वो ये है कि चार चीजें होना पड़ता जमीन होना पानी होना हवा होना मिट्टी होना। मिट्टी भी रहना जमीन पानी हवा रोशनी जमीन होना पानी होना हवा होना रोशनी होना चार चीजें होना पड़ती। तो अब ये शजरे तैयबा के ये चारों चीजें होना वो भी पाक होना होता। अच्छा हवा इफरात और तफरीज से मिली झाड़ उखड़ जाता तफरीज हो गई झाड़ पनपता बढ़ता नहीं इफरात हो गया उखड़ जाता। मालूम ये हुआ कि न इफरात होना न तफरीत होना पानी इफरात हो गया तो झाड़ सड़ जाता पानी नहीं मिला तो सूख जाता। या अल्लाह यही हाल हवा का यही हाल मिट्टी अगर आप दो मन मिट्टी उस पौधे को ऊपर डाल दें मिट्टी हो रही होना है एक बंडी उठ लो ठीक है क्या वो लिखेंगे अरे कैसा दिए झाड़ कैसा पनपता मिया ऐसा नहीं बढ़ता जी इसके लिए शराइत है आजाब है कोई हदूद है फजूद है उनकी रियायत करना पड़ता। मिट्टी भी इफरात नहीं होना तफरीत नहीं होना और पानी भी इफरात नहीं होना तफरीत नहीं होना और हवा भी हवा में भी इफरात नहीं होना तफरीत नहीं होना और रोशनी में भी इफरात नहीं होना तफरीत नहीं होना। इफरात होना बोल के क्या करे आप एक आपका शोला ले आके जी उसके पहने में लगा दिए जाएंगे क्या होगा। अरे मियां रहे तारे सुबह तक देखो रात नहीं हुआ तो बोल इफरात भी नहीं होना तफरीत भी नहीं होना तो इफराद नहीं रहना तफरीत नहीं रहना तो पाक और चार पाकिया होना वो भी जमीन भी पाक होना और पानी भी पाक होना हवा भी पाक होना रोशनी भी पाक होना और उनमें से कोई भी इफराद होना तफरीत नहीं होना। तब शजरे तैयबा की जमीन कैसे पाक होती है याद रखेंगे जुमले शजरे तैयबा की जमीन और मिट्टी कैसे पाक होती है शिर्क के जली से बचकर
तौहीद-ए-असमाई के हासिल होने से, हासिल करने से जमीन पाक, इफराद का नाम है शिर्कियात, तफरीद का नाम है कुफरियात, इंतदाल राहे औसत का नाम है तौहीद। तो पाक जमीन पाक होती, इस झाड़ की जमीन पाक, पानी ज्यादा पाक होता है। शिरके खफी से बचकर, शिरके खफी से बचकर तौहीद अफआली के हासिल होने और करने से पानी पाक, पानी पाक होता है, उस झाड़ को मिलने वाला पानी पाक होता है। नहीं तो झाड़ बढ़ता नहीं, फलता फूलता नहीं, समरावर होता नहीं, बारावर होता नहीं, समरदार होता नहीं, सायादार होता नहीं, पत्ती अपने फलों की देते ही नहीं, फूल निखरते ही नहीं, फूल आते ही नहीं, लगते ही नहीं, फल नहीं लगते। फल लगे भी तो खटास रहती, मीठा कह रहे, अखलास आया तो मीठे होते, नहीं तो कड़वे हो जाते। अब समझ में, दूसरा जुमला याद हुआ। हाँ, पानी कैसे पाक होता है? शिरके खफी से बचकर तौहीद फ़ेली के हासिल होने और करने से पानी पाक होता है। और तीसरी चीज, शिरके अख्फा से बचकर तौहीद सिफाती के हासिल होने और करने से हवा पाक होती है। ईश्वरी तय्यबा की हवा पाकीज़ा होती है। और एक अहम बात, शिरके खफीयुल अख्फा से बचकर तौहीद ज़ाती और वजूदी के हासिल होने और करने से रोशनी पाकीज़ा होती है। जब ये चार पाकीज़ा चीजें इस दरख्त से मंसूब और मरबूत हो जाती है, तो इस झाड़ की उठान इतनी ज्यादा होती है कि कब्र में भी आराम से सुलाएगा और हशर के अंदर भी सूरज की तमाकत को ठंडा कर देगा। वो दरख्त है। अब देखना, अगर हम अपनी जान को इस शजरे तैयबा के लिए तैयार कर ले तो वली कहलाएंगे। अगर पूरी दुनिया में इस इल्म को फैलाकर इस शजरे तैयबा को सायादार बनाने की कोशिश करेंगे तो आप खिलाफत के मनसब पर होंगे। काम थोड़ी सी हरकत चाहता है, होंगे तो बड़ा मसला नहीं, बहुत आसान मसला है। थोड़ी सी तवज्जो, थोड़ी सी अपना, थोड़ी सी कुर्बानी, थोड़े वक्त की कुर्बानी, अपनी जहालत को हटाना, इल्म सही को लाना, गलत इल्म को हटाना, इल्म हक को अपने दिल में बिठाना, अपने दिल और दिमाग को नूरानी रुकाकीदा बनाना, इससे इंशाअल्लाह पाक इस दरख्त को इतना अजीम उच्छांग बना देंगे कि हश्र के मैदान में जन्नत में जाने तक अल्लाह पाक उसके नूर और सुरूर और इज्जतों और लज्जतों और जी इसकी लज्जतों और सुरूर को अल्लाह तआला देंगे। औलिया ने ये कहा है कि अगर हमने ऐसा सायादार दरख्त बना दिया तो अल्लाह पाक उसके साये में अल्लाह अपनी मेहरबानियों से अपने दीदार का ऐसा तवज्जा दिखाएंगे कि उनको दिखाने से नहीं थकेंगे और हम देखने से नहीं थकेंगे। खालिदीन फीहा अबदा, अल्लाह भी हमेशा हमेशा रहेंगे और हम लोग भी हमेशा हमेशा रहेंगे, इसलिए कि जन्नत और जन्नत ही खत्म नहीं होते। ये भी इसमें भी खुलूद की शान, उसमें भी खुलूद की शान, अव्वलियत के एतबार से, फनाइयत के एतबार से, हदबंदियों के एतबार से, फना की नस्बतों से अपने अपने अल्लाह अपनी जगह पर है, लेकिन अबदियत शान पैदा हो जाएगी। इसीलिए मेरे दोस्तों, तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश है कि थोड़ी सी मेहनत करें और इस दरख्त को अपने में पैदा करें और उस तरफ तवज्जो दें। देखते रहे कि तौहीद अस्माई मिली नहीं मिली, शिर्क जल्दी हटा नहीं हटा, ये तौहीद अफ़ाली मिली नहीं मिली, है ना, और शिर्क खफी हटा नहीं हटा, इसी तरीके से तौहीद सिफाती मिली नहीं मिली और शिर्क अफवा हटा नहीं हटा, ये आसार अफाल सिफात वजूद, इसी तरह चौथे दर्जे में राह मारिफत मिली नहीं मिली, मंजिल तक मैं पहुंच सकूंगा नहीं पहुंच सकूंगा, थोड़ा सा मुजाहिदा होना है। दो मुजाहिदे के दो जरिए है, एक रास्ता जिक्र का, दूसरा रास्ता फिक्र का। हमारे पास दोनों भी है, थोड़ा सा जिक्र भी है, थोड़ी सी फिक्र भी है। अल्लाह तौफीक दे आपको भी हमको भी। वो आप थोड़ा जिक्र करें।
ला इलाहा इल्लल्लाह।